दोस्तों, छींक आना एक आम बात है, लेकिन छींक को रोकना आम नहीं है। अगर आप छींक को रोकने की कोशिश करते हैं तो शायद आप अपने सिर या फिर दिल की नस को फटने का न्योता दे रहे हो। जी हाँ दोस्तों, एक मेडिकल रिसर्च से पाया गया है कि अगर कोई इंसान छींक को रोकने की कोशिश करता है तो उसके सिर की नस कुछ ही मिनटों में फट सकती है। दोस्तों, अगली बार इस बात का ध्यान जरूर रखें और चैनल को सब्सक्राइब